stray dogs. Why this becomes news is because The situation is very. सॉलिसिटर जनरल ने तर्क दिया कि कुत्तों की नसबंदी करने से जो बुजुर्गों बच्चों को लेकर हिंसा होती है वो कम नहीं होगी। और दूसरी तरफ मेनका गांधी ने बोला कि पेरिस में 1988 में जब कुत्तों को पकड़कर शेल्टर होम्स में डाला गया था तब वहां पर चूहों की संख्या बहुत बड़े स्तर पर बढ़ गई, जिससे कि पेरिस में महामारी फैल गई थी। तो यही चिंता पर्यावरणविद है उनको सताई जा रही है कि अगर कुत्तों को वहां से हटाया गया तो इस तरह की महामारियां फैल सकती हैं।